नमस्कार फ्रेंड, झटपट झटपट घरेलू डिश में फिर से एक नया रेसिपी लेके आए हैं फ्रेंड। देखिए, इसके लिए हमने लिए हैं फ्रेंड लाल मिर्च 1 चम्मच, चाट मसाला 1 बड़ा चम्मच, काला नमक फ्रेंड 1 बड़ा चम्मच और गोलकी पाउडर फ्रेंड 1 छोटा चम्मच, 3 लाल मिर्च, पुदीना थोड़ा सा फ्रेंड, अजवाइन पत्ता या अजवाइन और कढ़ी पत्ता फ्रेंड। ये रोगन बादाम बहुत ही टेस्टी बनेगा फ्रेंड। ये देखिए, इसको 2-3 पानी से हमने धोए। देखिए, गर्म पानी से धो दीजिएगा फ्रेंड, ताकि ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। और देखिए, इसके छिलके भी अब निकल रहे हैं फ्रेंड। और इसमें 1 पिंच बेकिंग पाउडर डाल दीजिएगा फ्रेंड। बस देखिए, 2 मिनट में फूल गया और 2 मिनट में ये बादाम नमकीन आप बना लेंगे फ्रेंड। तो चलिए अब बनाते हैं इसको। फिर से ठंडे पानी से 2-3 पानी से आप धो लीजिए फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, हमने इसको अच्छे से धो लिए फ्रेंड बिल्कुल। तो चलिए अब इस नमकीन को बना लेते हैं फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, पैन गर्म हो गया। अब इसमें हम रिफाइंड डालेंगे, 2 बड़ा चम्मच रिफाइंड डालेंगे फ्रेंड। बस, और इसको तेल को गर्म होने देंगे पूरा। देखिए फ्रेंड, तेल बिल्कुल गर्म हो गया। ये देखिए, अब हम इसमें लाल मिर्च सबसे पहले डालेंगे फ्रेंड। लाल मिर्च थोड़ा इस तरह फ्राई होने देंगे फ्रेंड। ये देखिए, थोड़ा सा फ्राई हो जाए, इसको फिर निकाल लेंगे फ्रेंड। ये देखिए, अब इसको निकाल लेंगे फ्रेंड। इसका चिली फ्लेक्स बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा होगा फ्रेंड। अब हम बादाम डालेंगे फ्रेंड। छानना नहीं है फ्रेंड, छानने में बहुत सारा तेल आपको डालना पड़ेगा। बस इस तरह सारे बादाम डालिए और इस तरह फ्राई कर लीजिए फ्रेंड। बहुत कम तेल में और बहुत अच्छा नमकीन बनेगा फ्रेंड। ये देखिए, ये देखिए हमारा नमकीन कैसे फूल गया है एकदम फ्रेंड। देखिए, फूल फूल के फटने लगा। इस तरह चलाते हुए इसको हम भूंजेंगे फ्रेंड अच्छे से। जब ये फ्राई एकदम अच्छे से हो जाएगा फ्रेंड, फिर हम इसके सारे छिलके निकाल लेंगे फ्रेंड। ये देखिए, ये सर्दी का उपहार है फ्रेंड। सुबह चाय के साथ आप 2 भी खाएंगे फ्रेंड, तो आपको एनर्जी भी बना रहेगा और ये अच्छा टेस्टी भी लगेगा फ्रेंड। चाय के साथ नमकीन बहुत ही अच्छा होता है फ्रेंड। फुल ऑफ एनर्जी वाला ये है फ्रेंड। और दिमाग बच्चों के लिए भी अच्छा है फ्रेंड। जो बच्चे थोड़ा सा दिमाग कमजोर है तो उनको जरूर दीजिए फ्रेंड। और हेल्थ के लिए भी अच्छा है फ्रेंड। सभी कुछ के लिए ये बहुत ही अच्छा है फ्रेंड।
देखिए फ्रेंड, चलाते हुए इसको चारों तरफ से एकदम कहीं से भी छोड़ना नहीं है फ्रेंड। चारों तरफ से घुमाते हुए ही इसको फ्राई कीजिएगा फ्रेंड। ये रोगन बेदाम फ्रेंड सर्दी जुकाम में भी बहुत फायदा करता है फ्रेंड। देखिए बस 2 मिनट में ही ये तैयार होता है फ्रेंड। और हम तेल का कम से कम इस्तेमाल करते हैं फ्रेंड। ज़्यादा तेल डीप फ्राई की कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड, कि पूरा तेल में ही डीप फ्राई करके ही खाना बने। ये देखिए, अब इसको देखिए हम ऐसे मसलेंगे और इसका सीड थोड़ा सा ठंडा होगा और सारा निकल आएगा फ्रेंड। ये देखिए, आप चाहे तो इसमें किशमिश काजू सभी कुछ डाल के ड्राई फ्रूट बना के रख सकते हैं फ्रेंड। ड्राई फ्रूट नमकीन। और देखिए ये कैसे पट पट फट रहा है फ्रेंड। ये देखिए अब ये चटकने लगा फ्रेंड। जब ये चटकने लगे फ्रेंड तब समझिए कि ये हो गया। अब हम इसको निकाल लेते हैं फ्रेंड। देखिए किसी सूखे बर्तन में एकदम निकालिएगा फ्रेंड। ये देखिए सारे को निकाल लीजिए फ्रेंड। गैस को बंद करेंगे और इसको निकालेंगे फ्रेंड। तेल इसी में रहने देंगे। देखिए 1 चम्मच तेल दिए थे वो भी हमारा बच गया फ्रेंड। देखिए फ्रेंड, किसी कॉटन कपड़े में लेंगे और इसको थोड़ा सा ऐसे कर देंगे ताकि इसका छिलका भी निकल आएगा और जो भी इसमें और तेल है फ्रेंड वो भी निकल आएगा। ये देखिए इसके सारे छिलके इस तरह निकल आएंगे फ्रेंड। ये देखिए, और इस छिलके से बाहर आ जाएगा एकदम आसानी से फ्रेंड। ये इस तरह कीजिए और आपको हाथों में गर्म भी नहीं लगेगा फ्रेंड। ये देखिए छिलके बाहर भी आ जाएंगे। ये देखिए हमारा बादाम साफ होने लगा फ्रेंड। सारे छिलके बस इसी तरह करके आप इसका छिलके को निकाल लीजिए फ्रेंड। देखिए फ्रेंड इस तरह करके हमने सारे छिलके को निकाल लिए। फिर से एक बार इसमें थोड़ा सा कपड़े के साथ झालेंगे और सारा ये छिलका निकल आएगा फ्रेंड। ये देखिए जो बचा है वो भी साफ हो जाएगा फ्रेंड। ये देखिए ये हमारा बिल्कुल साफ हो गया। तो इस तरह आप सारे छिलके निकाल के साफ कर लीजिए फ्रेंड। पैन को फिर से हम गरम करेंगे। ये जो बचा हुआ तेल है इसी में फ्रेंड तेल फिर से गर्म हो गया। अब इसमें सबसे पहले डालेंगे, ये देखिए ये कढ़ी पत्ता, थोड़ा सा मिंट, ये पुदीना, ये अजवाइन का पत्ता फ्रेंड मिल जाता है, नहीं मिले तो कोई बात नहीं फ्रेंड।
और ये सारे मसाला फ्रेंड जो हमने लिए थे, नमक, चाट मसाला, और सभी को इस तरह थोड़ा सा फ्राई करेंगे फ्रेंड। और फिर से इस बादाम को डाल लेंगे फ्रेंड। ये बहुत अच्छा रोगन बादाम नमकीन बनकर तैयार हो गया फ्रेंड। ये देखिए, इसके साथ थोड़ा सा फ्राई करेंगे। इसका फ्लेवर, टेक्सचर सब देखिए फ्रेंड कितना अच्छा बनकर ये तैयार हो गया फ्रेंड। थोड़ा सा एकदम बिल्कुल नमकीन बिना तेल का। वो डीप फ्राई वाला टेंशन दूर हो गया फ्रेंड। तेल भरो फिर डीप फ्राई करो, तेल खराब करो, कुछ भी नहीं है फ्रेंड इसमें। बस 2 मिनट में 1 चम्मच तड़का लगाइए और नमकीन तैयार फ्रेंड। तो चलिए अब इसको सर्व करते हैं फ्रेंड, और सर्दी में मजा लीजिए फ्रेंड रोगन बादाम का। और जो देखिए, ये जो मिर्चा हम छान के रखे थे फ्रेंड फ्राई करके, उसको थोड़ा सा इस तरह तोड़ते हुए डाल लीजिए ताकि ये चिली फ्लेक्स का काम करे फ्रेंड। और भी सुनहरा और टेस्टी हो गया फ्रेंड। 1 चम्मच में आपका दिल खुश कर देगा चाय के साथ फ्रेंड। और ताकत, दिमाग स्ट्रॉन्ग, शरीर स्ट्रॉन्ग, सब कुछ फ्रेंड। और टेस्ट भी, कितना भी आपका तबीयत खराब हो फ्रेंड, ये नमकीन खाइए और सारा तबीयत को दूर भगा के सेहतमंद रहिए फ्रेंड। ये सारा डाल लीजिए जो भी बचा है फ्रेंड। फ्रेंड ये रोगन बादाम नमकीन का रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगा तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर जरूर कीजिए फ्रेंड, और बेल आइकन प्रेस करें, और झटपट झटपट घरेलू डिश में अपना अनुभव जरूर लिखें फ्रेंड। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर एंड सब्सक्राइब करें फ्रेंड। नमस्कार, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में फ्रेंड। अगर आपको ये रेसिपी पसंद हुआ फ्रेंड तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।